ट्विन सिटी रे बड़ धरणर चढ़ाऊ बोतल बोतल कफ सिरप जबत बेआईन कफ सिरप को नहीं एक्शन मोड रे एसटीएफ और ड्रग कंट्रोलर कटक भुवनेश्वर चढ़ाऊ कर विपुल परिमाणर कफ सिरप जबत कर 52 लाख अधिक टंकार कफ सिरप जबत कर एसटीएफ और ड्रग कंट्रोल विभाग चढ़ाऊ प्राय 26,658 कोडिन युक्त कफ सिरप जबत होइछि। प्रथमे कटक बादामबाड़ी और पर विलंबित राति भुवनेश्वर मंचेश्वर टाकन कोरियर चढ़ाऊ कर बेआईन कफ सिरप जबत कर अंतरराज्य चोरा चालान बेले ड्रग कंट्रोल विभाग चढ़ाऊ कर जबत कफ सिरपर आनुमानिक मूल्य 52,78,000 टंका हेब। मामलें संपृक्त अभिजित साहू को अटक रखी पचराउचरा करुछि एसटीएफ।